हेलो गाइस, वेलकम टू आई ट्यूटोरियल। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम एक इमेज को कंप्रेस कर सकते हैं। मतलब कि अगर हमारे पास 4 से 5 एमबी का एक इमेज है, उसको हम रिड्यूस करके बेस्ट क्वालिटी में एकदम वही क्वालिटी रहेगा एंड उसमें से ही अगर हम कंप्रेस करें तो हमारे पास बेस्ट क्वालिटी में 200 या 500 के बी तक ये इमेज का साइज़ रिड्यूस हो सकता है। मतलब 80 से 90% साइज़ रिड्यूस हो जाएगा। तो ये एक मैजिक तरीका है, ठीक है ना। तो कैसे सुनने में लगता है कि एक 4 से 5 एमबी का फाइल एक 200 या 500 के बी में कैसे आ सकता है। जैसे कि मैंने थंबनेल में दिया था 2 एमबी का फाइल, ये सच में ये 2 एमबी का फाइल 2 केबी में ये कन्वर्ट हो जाएगा। बेस्ट क्वालिटी मतलब कि एकदम कोई भी डेटा लूज ना हुए, डेटा को आपका सही से सही रहेगा, एकदम बेस्ट क्वालिटी में रहेगा जैसे कि आपका पहले इमेज था, फिर भी वो इमेज का साइज रिड्यूस हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हम कर सकते हैं ये। तो वीडियो प्रोसीड करने के पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल में नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ना। अगर कोई वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए एंड प्लीज़ कमेंट कीजिए कि अगर कोई दिक्कत है, सजेशन है मेरे लिए तो मैं ज़रूर रिसॉल्व करूँगा, रिप्लाई दूंगा, देने का जरूर कोशिश करूँगा। तो थैंक्स। तो चलिए देखते हैं हम कैसे हम देख सकते हैं। तो मैं एक वेबसाइट यूज़ करूँगा जिसका नाम है TinyPNG। ओके, TinyPNG यूज़ करूँगा मैं। ये देखिए, ये सबसे ज़्यादा डेवलपर एंड वेब डिज़ाइनर यूज़ करते हैं। मैं बताता हूँ किस लिए हमको कंप्रेस करना पड़ता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये साइट जो है इसको आपको ऑफर करता है 20 इमेजेस तक आप कंप्रेस कर सकते हैं एंड मैक्स टू मैक्स 5 MB तक आप मतलब कि फाइल जो इमेज होगा वो 5 MB तक ये सपोर्ट करेगा। 5 MB का अगर ज़्यादा है वो साइज इसमें सपोर्ट नहीं करेगा। तो चलिए तो देखते हैं। हमारे पास मैंने चूज़ करके रखा है, ठीक है ना, 4 से 5 MB का फाइल। इसको हम देखते हैं प्रॉपर्टीज़ में जाके कि कितना MB का ये फाइल्स है। ओके, तो 4.12 MB का फाइल है ये एंड इसको हम देखते हैं कितना परसेंटेज तक ये मतलब कि कंप्रेस होगा। आप देख सकते हैं, मैं पहले दिखा देता हूँ कि ये कितना रेजोल्यूशन का है। 4000 × 3000 जो रेजोल्यूशन है इसका। एंड आप देख सकते हैं यही इमेज हम कन्वर्ट करेंगे ये 500 या 400 के बी में। ओके, तो आप देख सकते हैं ये जो पिक्चर है ये हेजी है, मतलब कि मोटरसाइकिल में जाते वक्त ये पिक्चर खींचा गया था, क्लिक हुआ था, इसलिए हेजी टाइप का लग रहा है ये, देख सकते हैं आप। तो ऐसा ही मैं इसको चला के दिखा देता हूँ आपको कि ये ठीक ठाक से। ओके, आप देख सकते हैं ये इमेज ऐसा ही रहेगा एकदम एंड जो हमारा क्वालिटी है मतलब कि साइज है ये सिर्फ रिड्यूस हो जाएगा। तो कैसे हम देखते हैं, चलिए। इस इमेज को हमने साइड में ओके एंड यहाँ पे ड्रैग करना है आपको। इस इमेज को ड्रैग कीजिए वेबसाइट खुलने के बाद। ओके, ये देखिए ड्रैग हो चुका है। आप देख सकते हैं ये अपलोड हो रहा है 4 MB, उसके बाद कंप्रेस होगा। कंप्रेस होने के बाद ये दिखाई देगा। आप देख सकते हैं अब कंप्रेस भी हो चुका है। 86% तक जो कंप्रेस मतलब कि इमेज का साइज जो है रिड्यूस हो चुका है एंड 4.3 MB का जो इमेज था वो हो चुका है अब 616 KB। मतलब समझ सकते हैं कि 86% आपका इमेज का साइज रिड्यूस हो चुका है। फिर भी हमारा क्वालिटी रिड्यूस नहीं होगा। हम डाउनलोड करते हैं जो कंप्रेस्ड हो चुका है इमेज हमारा, इसको खोलते हैं हम। ओके, खोल लेते हैं। देख सकते हैं एकदम वही इमेज एकदम, और वो भी मैं खोलता हूँ। ये जो हमने था बैकग्राउंड में, ये देखिए एकदम सेम इमेज, कोई भी रिड्यूस नहीं हुआ, कोई क्वालिटी ठीक ठाक ही है एकदम, ठीक है ना। फिर भी ये देख सकते हैं आपका क्वालिटी, कोई भी क्वालिटी ख़राब नहीं हुआ है। तो मैं आपको इसका जो है कहाँ पे डाउनलोड हुआ है वहाँ पर जाकर आपका रेजोल्यूशन भी दिखा देता हूँ कि ये फेक नहीं है, सच में ये होता है एंड क्यों ये यूज़ होता है। देख सकते हैं 4000 × 3000 ये इमेज एंड हमारा जो इमेज था वो भी 4000 × 3000 के ही था, देख सकते हैं आप यहाँ पे एंड देख सकते हैं 4000 × 3000। तो ये जो साइट है ये कमाल की मतलब कंप्रेस करता है अदर साइट के कंपेरेटिव में, ठीक है। तो ये ज़्यादातर डेवलपर एंड वेब डिज़ाइनर यूज़ करते हैं। तो क्यों हमारा ये कंप्रेस लगता है, मतलब कि कंप्रेस क्यों करते हैं। जब से कि आप कोई भी साइट में चले जाइए तो वो साइट, अगर उस साइट में मतलब मान लीजिए 4 MB का एक सिर्फ इमेज ही है, तो आप सोच सकते हैं कि वो पेज खुलने में कितना देरी लगाएगा, ठीक है ना। इसलिए हम कोई भी ऑनलाइन काम करते वक्त आपको वहाँ पर रिक्वायर्ड होता है कंप्रेस इमेज, इसलिए हम इस टाइप के वेबसाइट को यूज़ करते हैं। यही था ये वीडियो। तो अगर आपको अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए एंड अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड अगर कोई भी दिक्कत है तो या कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है ना एंड सजेशन है मेरे लिए तो प्लीज़ कमेंट में बोल दीजिए, मैं रिप्लाई एंड रिसॉल्व जरूर करूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड बाय। Hold me close till I get up. Time is